So hey guys, how are you doing? I hope you are doing well, and this is your host Kunal Roy. So हम बहुत दिन के बाद वीडियो बना रहे हैं और हमने कुछ ऑर्डर किया है अमेज़ॉन से जो जस्ट डिलीवर हुआ है 2 दिन पहले. So we just going to unbox the thing and it's all about new tripod. This is the tripod which I ordered from the Amazon and the tripod name is the EUCOS. It's a very good tripod. I just already unboxed the tripod. Not going to make it's a khali. It's empty. So ये रहा ट्राईपोड जो मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर किया है और जो बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा. सो टॉकिंग अबाउट द ट्राईपोड की बात कर रहे हैं तो बहुत अच्छा है. सो द ट्राईपोड केम विथ अ कैमरा बटन. ये रहा कैमरा बटन जो आप इजीली निकाल सकते हैं और इससे आप फोटोज क्लिक कर सकते हैं. और ये रहा कैमरा बटन, ये रहा इसका टर्न ऑफ और टर्न ऑन बटन. यू कैन इजीली टर्न ऑन. लाइट ब्लिंक हो रही है मतलब ये टर्न ऑन हो गया है और इसको आप इजीली अपने ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हैं और फोटोज क्लिक कर सकते हैं. सो अभी ये रखते हैं साइड में. सो आप जब भी आप अकेले हो और आपको कोई वीडियो शूट करना है और फोटोज क्लिक करना है तो आप इसको कनेक्ट करके इजीली फोटोज क्लिक कर सकते हो. इसको रखते हैं साइड पे. और मेन ट्राइपॉड जिसकी हम बात करें तो बहुत अच्छा ट्राइपॉड है. सो फर्स्ट थिंग इज़ दैट यहाँ पे आप अपना फ़ोन फिक्स कर सकते हैं. तो आपको आप अब अपने फ़ोन के हिसाब की इसकी हाइट भी एडजस्ट कर सकते हैं. लाइक ये रहा उसका अनलॉक बटन. सो आप इजीली अनलॉक कर सकते हो और यहाँ आप अपना फ़ोन फिट कर सकते हो. ये रहा. और इसको आप हॉरिजॉन्टली भी शूट कर सकते हो और तो वर्टिकल भी. वर्टिकल करके दिखाओ. तो ये रहा इसका लॉक अनलॉक बटन. तो हम जाएंगे यहाँ पे. हो गया अनलॉक, सॉरी. आप इसको अनलॉक करके फ़ोन वर्टिकल और लॉक. तो आप वर्टिकली भी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं. अच्छा है ट्राइपॉड, बहुत अच्छा है. मैंने एक्सपेक्ट नहीं की थी इतनी अच्छी क्वालिटी और इतना अच्छा ट्राइपॉड. अच्छा है. फिर यहाँ से आप ट्राइपॉड को एडजस्ट कर सकते हैं. लाइक इसको अनलॉक करेंगे. जब अगर आप कुकिंग कर रहे हो और कुकिंग का व्लॉग आपको बनाना तो आप ऐसे ट्राइपॉड को रख के ऐसे इसका कैमरा एंगल सेट करके भी शूट कर सकते हो. तो फिलहाल इसको भी रखते हैं साइड पे. ओके. और ये रहे उसके लेग्स जो आप यहाँ से अनलॉक कर सकते हो. और सब जगह पे इन लोगों ने स्टेप्स लिखे हैं. लाइक यहाँ पे देखो, ये लॉक, ये अनलॉक, अनलॉक, ये लॉक. तो आप इस साइड करेंगे तो आप अनलॉक कर सकते हो ट्राइपॉड. फिर इसको आप सर्टेन हाइट पे फिक्स कर सकते हो ट्राइपॉड को. ये बेसिकली लॉक के लिए आपको दिया है. ट्राइपॉड किसी भी हाइट पे आप लॉक कर सकते हो. तो मेरे को यहाँ पे लॉक करना है तो मैं यहाँ से बेसिकली इसको फिट कर दूंगा. तो ये हो गया आपका अनलॉक यहाँ पे एक सर्टेन हाइट पे. तो आप इजीली शूट कर सकते हो. हाँ, और ये एक्सटेंड भी हो सकता है. तो आप इसको सेल्फी स्टिक की तरह भी यूज़ कर सकते हो. और पूल खेलना है ना, पूल तो भी खेल सकते हो. मजाक मस्ती. सो
tripod is a very good. It's worth it for the money. Or main the use of the color combination is a very good. I love the color they use on the for the lock unlock. The orange colors, it's very attractive in the tripod. As well as they also include the steps here, so you can also follow steps if you are not getting the information how to unlock and the lock. So they also mention the steps, all the steps, so you can follow these things as well. Or talking about the tripod, sorry. So it's a very good and it's a very lightweight. You can easily carry at any of the place with you. It's also not needed much space in your bag. So this is the tripod I love the most, and it's cost me around 39 point something dollars with tax and the delivery charge. On the Amazon it shows me at $29, so I just really needed the tripod, so I just ordered it. It's a very good tripod if you really wanted to, and like you are new beginner YouTube channel. If you are running the YouTube channel, or you are the new beginner and you want something to hold your camera, so you can must buy this tripod. It's a very budget friendly. Also the quality of the tripod is a very good. It's a really good. It's a 4.5 rating tripod, so you can easily blindly you can buy this tripod, trust me. So this is all about the tripod. बहुत lightweight है और easily use भी है. So अब हम रेगुलर वीडियो बनाएंगे. तो ये रहा ट्राइपॉड का वीडियो. अब हम एक वीडियो भी बनाएंगे जिसमें ट्राइपॉड में यूज़ करा हुआ कैसे व्यूज़ आ रहे हैं वो भी आपको दिखाऊंगा. So all about this. If you like the video and if you want more content, just like, share and subscribe my YouTube channel. If you need any of the information, so feel free to reach out me on the comment section as well as on the Instagram too. I also mentioned my Instagram in the description. Also, if you want to buy the tripod, I also mentioned the Amazon link in the description. You can go to the link, click it, and order tripod for you. And that's the thing. If you like the video, please like, share and subscribe my YouTube channel and stay connected for the more fun and good videos. Thank you so much. Bye bye.